अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है इरफान अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस सोल्डरिंग आयरन का बीट पहले कुछ ऐसा दिखता था। जब मैंने इसको रिपेयर किया तो इसका चमक वापस आ गया। दोस्तों, सोल्डरिंग आयरन जो है ना बहुत से इलेक्ट्रिशियन को परेशान करते हैं इस हालत में दोस्तों, क्योंकि इसका बीट जो है ना सोल्डर वायर को मेल्ट नहीं करता। तो कुछ इस तरह मेरे साथ भी हुआ दोस्तों, इसका बीट जो है ना खराब हो चुका है। तो आज हम इसको रिपेयर करेंगे। सबसे पहले तो आपने दोस्तों इसका सफाई करना है। ये ठंडा है अभी तक, क्योंकि मैंने इसको अब लगाया नहीं। तो आपने भी कुछ इस तरह करना है। तो आपने बहुत सी वीडियो यूट्यूब पर ऐसी देखे होंगे जिसमें बता रहा है कि आप इस सोल्डरिंग आयरन का बीट पत्थर से या सैंड पेपर से रगड़िए और आपका सोल्डरिंग आयरन ठीक हो जाएगा, मगर वो वापस आपका सोल्डरिंग आयरन का बीट जो है ना वो खराब करते हैं। तो इसका सफाई हो चुका है दोस्तों। इसके बाद आपने इसको लगा लेना है और गर्म करना है। तो ये भी गर्म हो चुका है दोस्तों। इसके बाद हम अगर रोजिन और किसी फेस्ट में इसको डुबा भी दे और फिर भी ये काम नहीं करता, क्योंकि इसका बीट खराब हो चुका है। आप देख ही सकते हैं इसका हालत कितना खराब हो चुका है, काला हो चुका है ये बीट। तो दोस्तों, हमें क्या करना है, इसको फिर साफ करना है जब तक के इसका ब्लैक रंग जो है ना ये साफ ना हो जाए। तो मैं साफ कर रहा हूँ, इसको आपने भी साफ करना है। तो ये भी हो चुका है दोस्तों। तो ये किस तरह साफ हो चुका है आप स्क्रीन पर देख ही सकते हैं दोस्तों। इससे तो काम ना चला, अब हमें अपना केमिकल तैयार करना है। तो इस केमिकल को बनाने के लिए हमें कैन का खाली सर चाहिए। इसके बाद हमें रोइजन ले लेना है। ये पत्थर की शक्ल में है, मगर ये पत्थर नहीं है, ये पत्थर की शक्ल में आते हैं डीलर से। तो अब हम इसको इस कैन में डाल देते हैं, इस रोइजन को दोस्तों इसको मैं रोइजन बोलता हूँ, पता नहीं इसका नाम क्या है, कुछ इस तरह से, लेकिन मैं गलत बोल रहा हूँ। तो अब हम इस रोइजन को जो है ना इस कैन में मेल्ट करेंगे दोस्तों, सोल्डरिंग आयरन की मदद से। तो आपने भी मेल्ट करना है। तो ये मेल्ट हो चुका है, मगर थोड़ा सा। अब हम इसको पूरा भरना है इस कैन की सर को। इसके बाद हम लेंगे नमक दोस्तों, ये नमक है और इस फेस्ट पर हम कुछ इस तरह से थोड़ा सा डाल देंगे। तो ये भी हो चुका है। इसके बाद हम लेंगे बेकिंग सोडा और बेकिंग सोडे को भी इस रोइजन पर डाल देंगे, नमक और बेकिंग सोडा। तो ये दोनों रोइजन के ऊपर है। इसके बाद हम सोल्डरिंग आयरन का बीट इसके अंदर कर देंगे और इन तीनों को मिक्स कर देंगे, रोइजन और बेकिंग सोडा और नमक को। इन तीनों का रिएक्शन शुरू हो चुका है, आप वीडियो में देख ही सकते हैं। तो आपने भी कुछ इस तरह से करना है दोस्तों। मैं वीडियो को थोड़ा भी स्किप नहीं करा हूँ, इसलिए क्योंकि फिर आपको डाउट होगा दोस्तों। तो हमारा केमिकल भी मिक्स हो चुका है, बस थोड़ा सा बाकी है, ये भी हो जाएगा। तो हमारा केमिकल रेडी हुआ। सोल्डरिंग आयरन की मदद से हमने इस केमिकल को मिक्स किया था, तो इसकी बीट का ये हालत हो चुका था दोस्तों। तो अब हमें फिर इसको साफ करना होगा दोस्तों। ये प्रोसेस थोड़ा लंबा होगा, मगर आपके लिए इंशाल्लाह फायदेमंद होगा। सोल्डरिंग आयरन का बीट साफ हो चुका है, मगर नीचे केमिकल का ये हाल हो चुका है दोस्तों। इसके बाद हमें इस सोल्डरिंग आयरन की बीट को इसके अंदर साफ करना होगा, इस केमिकल के अंदर साफ करना होगा चाकू की मदद से। तो मैं फटाफट कर देता हूँ। तो आपने भी इस केमिकल के अंदर साफ करना है दोस्तों इस बीट को। दोस्तों, वीडियो थोड़ा लंबा है, क्योंकि मैंने इसको डिटेल से जो है ना आपको समझाया है और मैंने थोड़ा सा भी स्किप नहीं किया, इसलिए ताकि आपको कोई डाउट ना हो और आप ये ना बताए कि आप फेक वीडियो बनाते हैं। साफ करने के बाद आपने फिर इस केमिकल में इसको मेल्ट करना है, यानी साफ करना है दोस्तों। मैंने आपको पहले ही बताया कि ये प्रोसेस थोड़ा लंबा है, मगर इंशाल्लाह आपके लिए फायदेमंद होगा दोस्तों। इसके बाद इसको साफ करना है और इसका चमक वापस आ जाएगा दोस्तों, लेकिन डायरेक्ट ही चमक वापस नहीं आ जाएगा। आपने सोल्डर वायर को इस केमिकल के अंदर इस बीट पर जो है ना मेल्ट करना है, तो ये मेल्ट करना शुरू कर देगा और फिर डायरेक्ट ही आपने उठा देना है और ऊपर जो है ना सोल्डर वायर को मेल्ट करना है दोस्तों। तो आप स्क्रीन पर देख ही सकते हैं, इसने मेल्टिंग शुरू किया, सोल्डर वायर को मेल्टिंग शुरू किया दोस्तों। अब इसके बाद इस सोल्डर वायर को जो है ना दोस्तों आपने इस पूरे बीट पर फैलाना है, चाकू की मदद से आपने फैलाना है दोस्तों, धीरे धीरे फैलाना है। मैंने तो वीडियो थोड़ा तेज की है दोस्तों। तो ये भी हो चुका है दोस्तों। इससे क्या होगा, इससे आपका बीट जो है ना चमक फिर वापस कर देगा। तो इसने मेल्टिंग शुरू किया दोस्तों। जब भी आपका सोल्डरिंग आयरन का बीट जो है ना वो काम करना छोड़ दे, तो आप इस केमिकल को इस्तेमाल कर सकते हैं, बार बार इस्तेमाल कर सकते हैं। जब भी काम करना छोड़े तो आप सिर्फ एक डुबकी जो है ना इसको दे दो, फिर वापस सही हो जाएगा। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी दोस्तों, कमेंट में जरूर बताइए। और हाँ, अगर मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक कर दो दोस्तों। मैं हमेशा जो है ना रियल वीडियो बनाता हूँ और फेक वीडियो से जो है ना मुझे बहुत ही नफरत है दोस्तों। आप मेरे और भी वीडियो देख सकते हैं, मैंने कोई भी चीज फेक नहीं बनाया दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज।